प्रिंटेड सर्किट बोर्ड सीरीज के पार्ट 2 में हमने देखा कि सर्किट लेआउट को पीसीबी में प्रिंट कैसे किया जाता है, उसकी एचिंग कैसे की जाती है और एचिंग के दौरान किन किन चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है। आज की वीडियो में हम इस सर्किट के लेआउट में कंपोनेंट इंसर्ट करने वाले हैं और साथ ही साथ इस कंप्लीट सर्किट को डिज़ाइन करके भी टेस्ट करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आई एम योर होस्ट इंजीनियर मोहम्मद अरफा आसिफ। वेलकम टू द स्टूडियो, माय एकेडमिक स्टूडियो। बिफोर स्टार्टिंग अगर आप इस चैनल पर न्यू हो तो काइंडली लाइक, कमेंट, शेयर करना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की अपडेट्स आपको रिसीव हो सके। इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स इंडस्ट्री में जब इस पार्ट पर पहुंचते हैं तो इन पीसीबीज को सेंड किया जाता है ड्रिलिंग प्रोसेस के लिए। ड्रिलिंग के थ्रू इसमें हम होल्स करते हैं। इन होल्स का साइज कंपोनेंट के टर्मिनल के बराबर रखा जाता है, ना ही ज्यादा ओपन रखा जाता है और ना ही इतना छोटा रखा जाता है। क्योंकि हम घर में पीसीबी डिजाइन कर रहे हैं तो इसके लिए हमें चाहिए होती है एक मिनी ड्रिल मशीन, जो कि आप देख सकते हैं डीसी 12 वोल्ट्स पर चलती है और 500 मिली एम्पेयर का करंट कंज्यूम करती है। ऑडियो जैक या स्पीकर्स के इनपुट वायर्स की तरह इसमें वायर इंसर्ट कर दी जाती है और इसके थ्रू 12 डीसी वोल्ट्स प्रोवाइड कर दिए जाते हैं। इसको ओपन करने या इसकी ड्रिल की बिट को चेंज करने के लिए इस बटन को प्रेस करना होता है। आहिस्ता आहिस्ता ओपन करते हैं और इसकी ड्रिल बिट को निकाल कर चेंज कर सकती हैं एंड फिर इसको टाइटली क्लोज कर देते हैं। इलेक्ट्रॉनिक मार्केट में इजीली आपको अवेलेबल होगी, जिसकी प्राइस है बिटवीन 1100 to 1200 पाकिस्तानी रुपीस। पीसीबी में ड्रिलिंग करने के लिए पीसीबी के नीचे एक हार्ड वुड का पीस रख लें ताकि नीचे वाली सरफेस या टेबल ड्रिलिंग से अफेक्ट ना हो। एज यू कैन सी मैंने फाइनली ड्रिल मशीन ऑन कर ली है। फोकस कर लेते हैं कैमरा को और याद रखिएगा कि ड्रिलिंग करते वक्त पीसीबी और ड्रिल मशीन के दरमियान 90 का एंगल होना चाहिए, यानी आपने ड्रिल मशीन बिल्कुल स्ट्रेट रखनी है। ऐसा ना हुआ तो पीसीबी में एक्स्ट्रा लाइंस पड़ जाएंगी या उसके कॉपर के ट्रेसेस रिमूव हो जाएंगे। स्टे ट्यून विद दिस वीडियो जब तक कि ड्रिलिंग कंप्लीट नहीं हो जाती। तो फाइनली हमारी ड्रिलिंग कंप्लीट हो गई है। एक्स्ट्रा पार्टिकल्स को आप किसी टिश्यू से रिमूव कर सकते हो और फाइनली अब ये पीसीबी को रेडी किया जाता है नेक्स्ट स्टेप के लिए, जिसमें हम इन कंपोनेंट्स को इंसर्ट करके इनकी सोल्डरिंग स्टार्ट कर देंगे। इसके लिए मैं यूज करूंगा मेरा पर्सनल हेल्पिंग हैंड। सोल्डरिंग करने के लिए जितने भी इंपॉर्टेंट टिप्स और ट्रिक्स हैं वो कम्प्लीटली मेरे चैनल पर अवेलेबल हैं। आप चाहें तो उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। तो जब तक सोल्डरिंग आयरन हीट अप हो जाता है मैं इस बोर्ड में कंपोनेंट्स को इंसर्ट कर लेता हूँ। तो फाइनली सोल्डरिंग आयरन गर्म हो चुका है। सोल्डरिंग से पहले इसकी टिप को लाजमी साफ कर लें ताकि सोल्डरिंग वायर को अच्छी तरह मेल्ट करके कंपोनेंट्स के साथ फिक्स किया जा सके।
एक्स्ट्रा वायर्स को कट कर लेंगे एक कटर की हेल्प से और फिर इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव लीड्स को कनेक्ट कर देंगे। ये हो गया हमारा एक पीसीबी सर्किट रेडी। अब हम इसको 5 वोल्ट की सप्लाई प्रोवाइड करेंगे और देखेंगे सर्किट ठीक काम कर रहा है या नहीं। एज यू कैन सी नाउ हमारा सर्किट कम्प्लीटली बिल्ड हो चुका है और सही से काम कर रहा है। लेआउट से लेके इस फाइनल स्टेप तक जो जो हमने रूल्स फॉलो किए हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। एक भी स्टेप में अगर कोई एरर आ जाए तो दोबारा से हमें उस स्टेप को रिपीट करना पड़ता है। तो यहाँ पर हमारी पीसीबी डिजाइनिंग की सीरीज खत्म होती है। अगर आप इस चैनल पर न्यू हो तो प्लीज लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इससे रिलेटेड अगर कोई क्यूरीज हैं तो कमेंट बॉक्स पर फीडबैक देना मत भूलिएगा। आप मुझे ईमेल भी कर सकते हैं या इंस्टाग्राम पर इनबॉक्स भी कर सकते हैं। टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, फी अमान अल्लाह, गुड बाय।